हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हमारे पास इस समय 3 वैकेंसी आई हुई है सऊदी अरब की, जिसमें हमें प्लम्बर चाहिए है, इलेक्ट्रीशियन चाहिए है और शटरिंग कारपेंटर चाहिए। इनकी सैलरी आपकी 1500 रियाल रहेगी और इनका जो ड्यूटी रहेगी आपकी वो 10 घंटे की रहेगी। ओवर टाइम डिपेंड ऑन वर्क रहेगा और इसका वीज़ा वकाला रेडी है। जिनको भी संपर्क करना है हमसे या जिनको भी वीज़ा चाहिए है, अर्जेंटली हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप लोगों को अगर वीज़ा चाहिए तो हमसे कॉन्टैक्ट करें। हमारा नंबर आपको स्क्रीन पे और बायो में मिल जाएगा।